বৃহস্পতিবার উত্তর ত্রিপুরা জেলার ধর্মনগর বিবিআই ময়দানে বিজয় সংকল্প জনসভায় জনবিশ্বাস যাত্রায় প্রধান বক্তার ভাষণে বক্তব্য রাখেন ভারতের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ। বেলা প্রায় 12:45 তার হেলিকপ্টার অবতরণ করে ধর্মনগর দীননাথ নারায়ণী বিদ্যা মন্দির মাঠে। সেখান থেকে গাড়ি করে বিবিআই মাঠে বিজয় সংকল্প জনসভায় যোগ দেন তিনি। তার বক্তব্যের শুরুতেই আবহাওয়ার কারণে এক ঘন্টা দেরিতে আসায় সকলের কাছে দুঃখ প্রকাশ করেন। তিনি বলেন, যেভাবে জনসভায় জনঢল বইছে তা প্রমাণ করছে রাজ্যে আবার 2023 সালে বিজেপি সরকার ক্ষমতায় আসছে। তিনি মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুরের প্রতি শ্রদ্ধা এবং নমস্কার জ্ঞাপন করেন। ত্রিপুরাকে ভারতের সঙ্গে যুক্ত করার জন্য রাজ্যের সুরকার এস ডি বর্মন এবং তার পুত্র আর ডি বর্মনের প্রতি শ্রদ্ধা জানান। 2018 সালে ত্রিপুরা থেকে কমিউনিস্ট শাসিত একটা কুশাসনকে উৎখাত করে ত্রিপুরাকে মুক্তির পথ দেখানোর জন্য ত্রিপুরাবাসীকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করেন শ্রী শাহ। তিনি বলেন, এই জনবিশ্বাস যাত্রায় বিজেপি সরকারের প্রতি জনগণের বিশ্বাস জন্মাবে আরো বেশি করে। কমিউনিস্ট শাসনে ত্রিপুরাবাসীর কোন সমস্যার সমাধান হয়নি, সবকিছুতেই চলত ক্যাডার রাজ। আজ সেই ক্যাডার রাজের পরিবর্তন করেছে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার। ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার সমৃদ্ধ ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে কাজ করছে। মহিলা সশক্তিকরণে, পানীয় জল, চিকিৎসা, শিক্ষা সর্বোপরি সমৃদ্ধ ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে সরকার কাজ করছে। ডাবল ইঞ্জিনের সরকার ত্রিপুরাবাসীকে অধিকার দিয়েছে, ত্রিপুরাকে বিনাশ থেকে বিকাশে উন্নীত করছে। ত্রিপুরার বিকাশে সমৃদ্ধ ত্রিপুরা গড়তে এখন ত্রিপুরাবাসীর কাছে হীরা এবং মানিক দুটি রয়েছে বলে অবহিত করেন তিনি। ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার ত্রিপুরাকে হীরা দিয়েছে। হীরার তাৎপর্য ব্যাখ্যা প্রসঙ্গে বলেন, বর্তমানে ত্রিপুরাবাসী হাইওয়ে, রেলওয়ে, এয়ারওয়ে সবই পেয়েছে, সঙ্গে যুক্ত হয়েছে মানিক। ত্রিপুরাবাসী এখন হীরার সঙ্গে মানিকও পাবে। ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার উগ্রবাদ এবং সন্ত্রাসবাদকে ত্রিপুরা থেকে নির্মূল করেছে। জল, জঙ্গল, জমি রক্ষার সংকল্প নিয়ে কাজ করছে সরকার। উজ্জ্বলা যোজনা, বিভিন্ন ইনফ্রাস্ট্রাকচার, রাষ্ট্রীয় রাস্তা, কৃষি, বীমা, বিদ্যুৎ যোজনা সবকিছুর বিস্তৃত তথ্য তুলে ধরেন জনসম্মুখে। কোভিড পরিস্থিতির কথা তুলে ধরে বলেন, কোভিড পরিস্থিতিতে 230 কোটি ভারতবাসী সুরক্ষার কথা চিন্তা করে ভ্যাকসিনের ব্যবস্থা করেছে কেন্দ্রের মোদী সরকার, বিনামূল্যে খাদ্য সরবরাহ করেছে। ত্রিপুরার কর্মচারীদের আর্থিক উন্নয়নের কথা ভেবেই সপ্তম পে কমিশন দেওয়া হয়েছে। বিরোধী দল কংগ্রেস সিপিআইএম প্রসঙ্গে বলতে গিয়ে তিনি বলেন, কংগ্রেস দেশ থেকে শেষ হয়ে গেছে আর কমিউনিস্ট এখন দুনিয়া ছাড়া হয়ে গেছে। 15-17 মিনিটের বক্তব্য শেষে মঞ্চ থেকে নেমে মঞ্চের পাশে দাঁড়িয়ে থাকা জনবিশ্বাস রথের শুভ উদ্বোধন করেন। আবার দীননাথ নারায়ণী বিদ্যা মন্দির মাঠে চলে এসে হেলিকপ্টারে করে সাবরুমের উদ্দেশ্যে রওনা দেন শ্রী শাহ। তখন বেলা প্রায় 3 বাজে। প্রধান বক্তা অমিত শাহ ছাড়াও এদিন মঞ্চে উপস্থিত ছিলেন রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা, উপমুখ্যমন্ত্রী জিষ্ণু দেববর্মা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী তথা সাংসদ বিপ্লব কুমার দেব, কেন্দ্রীয় মন্ত্রী প্রতিমা ভৌমিক, সাংসদ রেবতী, ত্রিপুরা কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব মহেশ শর্মা, সম্বিত পাত্র, বিজেপি রাজ্য সভাপতি রাজীব ভট্টাচার্য সহ রাজ্য মন্ত্রিসভার এক ঝাঁক মন্ত্রী এবং বিধায়ক সহ রাজ্য নেতৃত্বরা। তবে এদিন রাজ্যের উন্নয়নের জন্য নতুন কোন প্রকল্প ঘোষণা করেননি স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ। ऐसी आवाज नहीं चलेगी। बहुत समय के बाद मैं उत्तर त्रिपुरा में आया हूं। मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, उठाइए दोनों हाथ। समृद्ध त्रिपुरा के संकल्प की मुट्ठी बिछिए और प्रचंड आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। मंच पर उपस्थित त्रिपुरा के यशस्वी मुख्यमंत्री डॉक्टर माणिक शाह जी, हमारे पूर्व मुख्यमंत्री और मेरे मित्र श्रीमान विप्लव कुमार देव जी, हमारे प्रदेश अध्यक्ष श्रीमान राजीव भट्टाचार्य जी, हमारे उप मुख्यमंत्री जिष्णुदेव वर्मन जी, बहन प्रतिमा भौमिक, केंद्रीय मंत्री जी, सांसद रेवती त्रिपुरा जी, संदीप पात्रा, हमारे उत्तर पूर्व के इंचार्ज संदीप भाई आ गया हो जरा मंच पर, सबको प्रणाम करो, ताली बजाइए संदीप भाई के पास।
हमारे नए प्रभारी सांसद महेश शर्मा जी, श्री समीर ओराम जी, राज्य के मंत्री महोदय, विधायकगण और पदाधिकारीगण, और आज उत्तर त्रिपुरा के गांव गांव से आए हुए, इतनी विशाल संख्या में आए हुए प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं और मेरे जिगर के टुकड़े जैसे युवा मित्रों, आप सभी को नमस्कार। सबसे पहले मैं क्षमा प्रार्थी हूं, मौसम के कारण आने में 1 घंटे से ज्यादा देरी हुई है, मगर मैं अभी यहां सभा मंच पर हेलीपैड से आ रहा था। 4 किलोमीटर लंबा रास्ता था, रास्ते के दोनों ओर जिस ओर भी दिखाई पड़े उस ओर लोग ही लोग दिखाई पड़े थे और पूरा सभागार भरा हुआ। उत्तर त्रिपुरा की जनता का यह प्यार, उत्तर त्रिपुरा की जनता का यह विश्वास हमारे नेता प्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर, भारतीय जनता पार्टी पर, डॉक्टर माणिक शाह पर, विप्लव देव और जिष्णुदेव बर्मन पर, ये जो आपका प्यार है वो बताता है कि अगली सरकार भाजपा की बनने वाली है। मित्रों, आज जब मैं यहां आया हूं तब सबसे पहले मां त्रिपुरा सुंदरी को प्रणाम कर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं। यहीं से सीधा मां के दरबार में मत्था टेकने की ये मैं जाने वाला हूं। और आज जब मैं यहां हूं, माणिक्य वंश के राजाओं और महान महाराजा वीर विक्रम को भी नमन करना चाहता हूं, जिन्होंने त्रिपुरा को भारत के साथ जोड़कर रखा। गुरुवर टागोर माणिक्य वंश के सभी राजाओं के साथ बहुत उत्साहपूर्वक और घनिष्ठ संबंध रहे और यही त्रिपुरा की धरती ने हमें एसडी बर्मन जैसा एक बड़ा नगीना पूरे देश भर के संगीत को दुनिया में प्रसिद्धि दिलाने वाला एसडी बर्मन देने का काम किया। इस त्रिपुरा की धरती को मैं बार बार प्रणाम करना चाहता हूं। मित्रों, आज यहां से जन विश्वास यात्रा शुरू हो रही है। मैं त्रिपुरा बीजेपी यूनिट को साधुवाद बधाई देना चाहता हूं कि यात्रा का नाम विजय यात्रा नहीं रखा, ये यात्रा का नाम संकल्प यात्रा नहीं रखा, ये यात्रा का नाम जन विश्वास यात्रा रखा है। जन विश्वास, क्योंकि लोकतंत्र के अंदर सरकारों के काम के आधार पर ही जनता का भरोसा जीता जा सकता है। मुझे याद है 2018 में मैं पहली बार त्रिपुरा आया, मेरी बहुत बड़ी सभा हुई थी और उसमें 11 लोग उपस्थित थे। कितनी बड़ी सभा हुई थी, 11 लोग उपस्थित थे, मगर हमने तय किया था त्रिपुरा को एक कम्युनिस्टों के कुशासन से मुक्ति दिलाएंगे। हमने तय किया था कि कम्युनिस्टों के शासन को उखाड़ कर फेंक देंगे और मैंने ही नारा दिया था चलो पलटाई, और त्रिपुरा की जनता का हमेशा भारतीय जनता पार्टी पर ऋण रहेगा। चलो पलटाई के नारे को आपने सार्थक किया और भारतीय जनता पार्टी की सरकार, कहीं देश में ऐसी सरकार नहीं बनी होगी जिसका अगली विधानसभा में एक भी विधायक नहीं,
और चुनाव के बाद पूर्ण बहुमत की सरकार हमने ना ऐसा देखा है ना सुना है। मैं त्रिपुरा की जनता का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं। माताओं भाइयों बहनों, ये यात्रा 8 दिन चलेगी, 8 जिलों की 60 विधानसभा सीटों में जाएगी, 1000 किलोमीटर चलेगी, 200 से ज्यादा जनसभाएं, 100 से ज्यादा पदयात्राएं और 50 रोड शो ये यात्रा कवर कर हमने आपके विश्वास के अनुरूप जो काम किया है वो बता दें। माताओं भाइयों बहनों, 2018 का चुनाव त्रिपुरा को कम्युनिस्टों के कुशासन से मुक्त कराने का चुनाव था। लगभग 3 दशक तक कम्युनिस्टों ने यहां शासन किया मगर त्रिपुरा की समस्याओं का समाधान नहीं। पानी लेना है तो उनकी कैडर के पास आओ, रोजगारी लेनी है कैडर के पास जाओ, राशन लेना है कैडर के पास जाओ, थाने में केस दर्ज कराना है तो कैडर के पास जाओ। सारा प्रशासन कैडर के नीचे ला दिया था। आज मैं आपको पूछता हूं, कहीं पर वो कम्युनिस्टों का कुशासन दिखता है भाई? बताइए, दिखता है? ये परिवर्तन भारतीय जनता पार्टी का है। अरे चुनाव 5 साल में मोदी जी के नेतृत्व में, विप्लव देव और माणिक शाह के नेतृत्व में जो विकास की नींव डालने का काम हुआ है, नींव पर एक समृद्ध त्रिपुरा की इमारत बनाने का काम ये 5 साल के अंदर करना है। एक ऐसा त्रिपुरा बनाना है जहां हर युवा को अपने ही राज्य में काम मिले, हर महिला को सुरक्षा मिले, हर आदिवासी ट्राइबल भाई को अपना अधिकार मिले, हर घर में गैस का सिलेंडर तो पहुंच ही गया है, हर घर में शौचालय तो पहुंच ही गया है मगर हर घर में स्वच्छ पीने का पानी भी मिले, हर एक के लिए अस्पताल की व्यवस्था। ये समृद्ध त्रिपुरा जो उद्योगों से लैस हो, ये त्रिपुरा उन्नत त्रिपुरा, श्रेष्ठ त्रिपुरा, समृद्ध त्रिपुरा, इसके नारे के साथ हम ये यात्रा लेकर निकले हैं। मित्रों, आज बंगाल के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी बारेंद्र कुमार घोष का जन्मदिन भी है। मैं आज उनको प्रणाम करता हूं और याद करता हूं। मित्रों, जो डबल इंजिन सरकार हमारी चली, उसे अंधकार की जगह अधिकार दिया है, विनाश की जगह विकास दिया है, विवाद की जगह विश्वास दिया है, कुशासन की जगह सुशासन दिया है और दुविधा की जगह सुविधा देने का काम किया है ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार। हमारे मोदी जी ने कहा था कि आप हमें सरकार दीजिए, हम आपको हीरा देंगे। हीरा से मतलब था हाईवे, इंटरनेट, रेलवे और एयरवेज। हमने चारों वचन हमारे दो मुख्यमंत्री विप्लव और माणिक भाई ने पूरे कर दिखाए हैं और अंत में हमने हीरा के साथ साथ माणिक भी देने का काम किया है, तो हीरा और माणिक दोनों त्रिपुरा वालों के पास। माताओं भाइयों बहनों, हमारी डबल इंजिन सरकार ने डबल सेवा भाव, समर्पण भाव त्रिपुरा में देने का काम किया है। यही त्रिपुरा
कभी उग्रवाद, घुसपैठ, ब्लॉकेड, ड्रग, आर्म ट्रैफिकिंग, भ्रष्टाचार और आदिवासियों से अन्याय से जाना जाता था। इसकी जगह विकास, कनेक्टिविटी, इंफ्रास्ट्रक्चर, स्पोर्ट्स, इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट और ऑर्गेनिक खेती का काम और आदिवासियों को अपना अधिकार देने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने हमने एनएलएफटी से समझौता कर उग्रवाद को समाप्त किया। भू परिवारों को यहां पर बसाकर बहुत बड़े 50,000 से ज्यादा बड़े जनसमूह को हमेशा के लिए आगे बढ़ाने का काम किया। जो जनजातीय जिक्रों का जवाब सवाल है, मोदी जी ने जल जंगल और जमीन की रक्षा का संकल्प लिया है। मित्रों, जहां तक त्रिपुरा का सवाल है, मैं आज आपको बताने आया हूं 2.7 लाख 2,70,000 माताओं को गैस का सिलेंडर देने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया। 4.25 लाख घरों में पीने का पानी पहुंचाने की सुविधा शुरू की है। लगभग 3,80,000 शहर और गांव मिलकर आवास देने की शुरुआत की है। केंद्र सरकार द्वारा 10,000 से ज्यादा करोड़ के कनेक्टिविटी के काम, इंफ्रास्ट्रक्चर के काम हमने किए हैं और 2,800 करोड़ रुपया 262 किलोमीटर लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग बनाने का काम भी किया है। 73,000 से ज्यादा माताओं को मातृवंदना योजना में 5,000 से ज्यादा राशि मिलती है। 17 एकलव्य मॉडल स्कूल बनाए हैं। 2.5 लाख किसानों को प्रति साल 6,000 रुपया उनके बैंक अकाउंट में देने का काम है। 1.3 लाख 1,30,000 घरों में बिजली पहुंचाने का काम किया है और 13 लाख लोगों को 5 लाख तक का पूरा स्वास्थ्य का खर्चा फ्री ऑफ कॉस्ट करने का काम ये भारतीय जनता पार्टी आज में अपील कर रहे हैं। मोदी जी ने पूरे देश को सुरक्षित बनाया, मोदी जी ने पूरे देश को समृद्ध बनाने की नींव डाली, मोदी जी ने पूरे देश को शिक्षित बनाने का अभियान चलाया है और ये कांग्रेस और कम्युनिस्ट दोनों त्रिपुरा का भला नहीं कर सकते। मुझे बताओ भाई, आप चाहते हो फिर से कम्युनिस्ट आ जाए? अरे जोर से बोलो, चाहते हो क्या? कांग्रेस आए चाहते हो? अरे कांग्रेस देश में समाप्त हो गई है और कम्युनिस्ट दुनिया में समाप्त हो गए। त्रिपुरा का भला है मोदी जी के नेतृत्व में फिर से 2/3 बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई है। माताओं, भाइयों, बहनों, मुझे बताओ, हमारी जन विश्वास यात्रा गांव गांव जाएगी, नगर नगर जाएगी, आप इसका समर्थन करेंगे क्या? अरे जोर से बोलो, करेंगे क्या? कमल के निशान पर बटन दबाएंगे क्या? फिर से भाजपा सरकार बनाएंगे क्या? माणिक शाह के हाथ मजबूत करेंगे क्या? मोदी जी के हाथ मजबूत करेंगे क्या? तो मेरे साथ त्रिपुरे अबार भाजपा सरकार बोलना है। मैं बोलूंगा त्रिपुरे अबार, आप बोलोगे क्या? बोलोगे मेरे साथ, बोले त्रिपुरे अबार, त्रिपुरे अबार, त्रिपुरे अबार। मेरे साथ दोनों हाथ उठाकर कम्युनिस्टों के दिल दहल जाए ऐसी आवाज में मुट्ठी भींचकर भारत माता का जयकारा लगाइए।
जो लोग रोड पर सुन रहे वो भी लगाए, मेरे साथ बोलिए भारत माता की। ধর্মনগর থেকে আব্দুল হান্নানের রিপোর্ট, নিউজ বাংলা।